नमस्ते दोस्तों, ये एलजी का एलईडी है। इसमें बैक लाइट की प्रॉब्लम है। ये देखिए, इसकी बैक लाइट की जो है, ये अक्सर क्या होता है इस बैक लाइट में, ये जो ऊपर की कैप होती है लाइट की, ये गिर भी जाती है सब में। तो गिरने से क्या होता है, स्क्रीन में दबे दबे दिखते हैं, लेकिन ये अभी तो फ़िलहाल पूरा फेल है। और ये एलईडी बैक लाइट जो है ना 4K की आती है, सिर्फ 4K में भी यही आती है। चलो, ये 40 इंच का एलईडी है। चलो हम इसका पुराना एलईडी चेक करते हैं। ये देखिए, ये फॉल्ट है, बीच बीच में सब बंद है। तो इसी तरह हम लोग इसको अब पूरा चेंज करेंगे, पूरा सेट। ये देखिए, बीच में सिर्फ एक जल रही है, इस पट्टी में एक जल रही है सिर्फ। ये देखिए, तो ये कुल मिला के पूरा सेट हम लोग इसको बदलने वाले आज। चलिए इसको पूरा निकाल लेते हैं। देखिए, ये सब निकल गया। अब हम लोग इसको इसकी जगह नया इंस्टॉल सेट करेंगे। हम लोग इसकी पुरानी टेप निकाल देंगे। डबल गम की टेप होती है इसमें चिपका हुआ, तो नया लगाएंगे। चलिए इसमें लगाते हैं डबल गम की टेप, ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। ये देखिए, कंप्लीट टेपिंग हो गई हमारी। चलिए अब हम लोग इस पर बैकलाइट लगाएंगे। देखिए, ये चिपक गया, अभी अच्छे से चिपक गया है इसमें। तो इसी तरह हम लोग चारों को 4 सेट लगा देंगे इसमें। इसी तरह हम लोग ये पूरा सेट इसको इंस्टॉल कर दिया है। अच्छे से लॉक हो गया अभी।
देखिए हम लोग इसको टेस्ट कर रहे हैं अभी। कंप्लीट जल रही है, बिल्कुल ओके है। बिल्कुल ओके है इसमें। चलो अभी इसकी वायरिंग हो गई है, हम लोग इसको एक बार ट्राई करते हैं ऑन करके, चारों एक साथ होगी। चलिए हम लोग इसमें पावर देते हैं अभी। ऑन करते हैं इसको। देखिए कंप्लीट इंस्टॉल हो गया इसमें। देखिए कंप्लीट चालू है अभी। चलिए इसको अब हम लोग इसका पेपर जो है ओरिजिनल वो लगाते हैं। ये देखिए बिल्कुल इसका परफेक्ट मैच हो गया, कारण कि हर बार बैकलाइट जो डालते हैं ना अलग होने की वजह से ये सेट नहीं होती है। तो इस बार ये सेम ओरिजिनलिटी है इसकी बैकलाइट, तो हम लोग इसको काट छांट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी बिल्कुल। चलिए ये डिस्प्ले वापस इसको हम लोग लगा देते हैं वापस। इसकी फ्रेमिंग हो गई। ये पैनल पट्टी हम लोग इसको वापस लगा रहे हैं। चलिए बैक बॉडी है कंप्लीट पैक कर दिया हमने। चलिए ये देखिए कंप्लीट है, एकदम परफेक्ट पिक्चर आ गया इसका ओरिजिनलिटी। तो इसी तरह हम लोग इसका पूरा सेटअप कर दिया। धन्यवाद दोस्तों आज के लिए।